एक अच्छी खासी औरत, एक अच्छी खासी औरत को एक आदमी क्या से क्या बना देता है। इल्जाम लगाते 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 इतने इल्जाम लगाए कि औरत कितना भी चाहे ना, वो गलत ना भी हो, फिर भी उसके ऊपर ऐसे ऐसे लांछन लगाएंगे, ऐसे ऐसे उससे इल्जाम लगाएंगे ना कि औरत को गलत बनाकर रखते हैं। ये बात हकीकत है। कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।